फ्रेंड्स, शाम का समय है, खाना बनाने का टाइम है, पर यहाँ मैं इन सब्जियों में उलझ गई हूँ क्योंकि सब्ज़ी बाज़ार से लेके आई थी, बहुत सारे फल और साथ ही लेके आई थी सब्जियाँ। तो यहाँ सबसे पहले मेरे पास है 3 टोकरियाँ, 3 टोकरियों में इनको अरेंज कर दूँगी। तो एक ये प्लास्टिक की बड़ी टोकरी है, सबसे पहले इस पे कपड़ा बिछाया और सारे फ्रूट इसमें मैंने अरेंज करके रख दिए। और दूसरी मेरी टोकरी जो है स्टील की है, तो उसमें मैंने आलू और साथ ही टिंडे रख दिए हैं। और तीसरी जो टोकरी है वो प्लास्टिक की है, उसमें सिर्फ मैं प्याज रखूँगी। तो इस तरीके से अपने घर की सारी सब्जियों को मैं अरेंज कर लेती हूँ। आप लोग कैसे अरेंज करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय।